अगर अंधेरी के राजा कैन कोर्सों का सामना सबसे बदमाश डॉग पिटबुल से हो जाए, दोनों में से कौन किसकी चटनी बनाएगा? जानने से पहले पिटबुल सपोर्टर लाइक एंड सब्सक्राइब करो। देखो, पिटबुल की वाइट फोर्स 200 से 300 पीएसआई तक की होती है और पिटबुल एक हंटिंग डॉग है जिसका इस्तेमाल डॉग्स व हाइट में किया जाता है। और केन कोर्सो यह एक इटालियन डॉग है। इसकी बॉडी मसल्स से भरी हुई होती है। स्टॉक की वाइट फोर्स 300 से 400 पीएसआई तक की होती है। इसकी पावर और रिग्रेशन के आगे अच्छे अच्छे कुत्ते पीछे हट जाते हैं। आपके हिसाब से दोनों में से कौन जीतेगा? कमेंट करो।